हे गाइस, कैसे हैं आप सभी। आई होप सब अच्छे होंगे गाइस। यहाँ पर देख सकते हैं एक टावर स्पीकर, कस्टमाइज टावर स्पीकर है और रेडी हो रहा है गाइस कस्टमर के लिए। एक ये टावर स्पीकर भी है। तो गाइस यहाँ पर मैं कुछ R&D कर रहा था और गाइस साउंड जो है एकदम बेहतरीन निकल के आ रही है। ये अपना टोटल ट्रांसफार्मर लगा रखा है, इसके अंदर डबल सप्लाई है गाइस 24/0/24 और यहाँ पर 45/0/45 अपने सबवूफर के लिए, मोनो चलाने के लिए, और यहाँ पर स्टीरियो 7294 में। तो गाइस काफ़ी अच्छा आउटपुट देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर लो पास फिल्टर लगा रखा है और यहाँ पर अपना मिड बेस के लिए यहाँ पर अपना प्री एम्प लगा रखा है। तो गाइस चलिए यहाँ पर एक आपको अच्छा सा साउंड टेस्ट देता हूँ और साउंड की क्वालिटी सुनाता हूँ, कृपया हेडफोन का यूज़ करना। तो गाइस यहाँ पर मैंने सॉन्ग प्ले कर दिया है और यहाँ से आवाज़ मैं खुद बढ़ा देता हूँ।